بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنبِيَاءَ اللَّهِ مِن قَبْلُ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ صدق الله العظيم. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اور تحقیق کی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو توریت عطا فرمائی اور ہم نے ان کے بعد پے در پے رسول بھیجے اور ہم نے عیسیٰ بن مریم کو واضح دلائل عطا فرمائے اور روح القدس کے ذریعے ان کی تائید فرمائی. سو کیا جب جب تمہارے پاس کوئی رسول آیا لایا ان باتوں کو جو تمہارے نفس کے خلاف تھیں تو تم نے تکبر کیا. سو ایک فریق کو، ایک جماعت کو تم نے جھٹلا دیا اور ایک جماعت کو قتل کر دیا اور ان لوگوں نے کہا کہ ہمارے دل غلاف کی طرح محفوظ ہیں، بلکہ ان کے اوپر اللہ کی لعنت ہے ان کے کفر کی وجہ سے. سو بہت ہی کم لوگ ہیں جو ایمان لاتے ہیں اور جب ان کے پاس اللہ کی طرف سے کتاب آ گئی جو تصدیق کرنے والی ہے ان تمام باتوں کی جو ان کے ساتھ ہیں، جبکہ وہ کافروں کے خلاف فتح کی دعا کیا کرتے تھے اس سے پہلے، پس جب ان کے پاس وہ چیز آ گئی جسے وہ پہچانتے تھے تو انہوں نے اس کا انکار کر دیا. سو اللہ کی لعنت ہے کفر کرنے والوں پر، کیا ہی بری ہے وہ چیز جس کے بدلے انہوں نے اپنے آپ کو بیچ دیا کہ وہ لوگ انکار کرتے تھے ان احکامات کا جو اللہ نے نازل فرمائے، بغاوت کرتے ہوئے، حد سے تجاوز کرتے ہوئے اس بات سے کہ اللہ نازل فرمائے اپنے فضل سے جس کے اوپر چاہے اپنے بندوں میں سے. سو لوٹے غضب بالائے غضب لے کر اور کافروں کے لیے رسوا کن عذاب. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ ان کتابوں پر، ان احکامات پر جو اللہ نے نازل فرمائے،
तो वो कहते हैं कि हम ईमान लाते हैं उस चीज़ पर जो हमारे ऊपर नाजिल की गई और इनकार करते हैं उस चीज़ का जो उसके अलावा है, जबकि वो बरहक है और तस्दीक करने वाली है उन तमाम बातों की जो उनके साथ। तो ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, तो क्या तुम कत्ल करते हो अल्लाह के अंबिया को इससे पहले अगर तुम ईमान रखते हो। ये सूरतुल बकरा की आयत नंबर 87, 88, 89, 90 और 91 पांच आयत आपके सामने हैं। इसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने नामात का ज़िक्र फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने तौरात अता फरमाई और फिर पे दर पे अल्लाह ने रसूल भेजे। क़ुरान की एक आयत में अल्लाह का इरशाद है, वलिकुल्लि क़ौमिन हाद, हर कौम के लिए अल्लाह ने एक हादी और एक रहबर बना कर के भेजा। बाज़ दफ़ा ऐसा होता था कि एक एक इलाक़े में बहुत से अंबिया इकराम मबऊस हुआ करते, एक एक शहर में बहुत सारे अंबिया इकराम मबऊस हुआ करते थे। वक़फ़ैना मिन बादिही बुर्रुसुल, कफ़ा युकफ़ी के माना आते हैं पे दर पे किसी चीज़ को भेजना, बिर्रुसुल यानी रसूलों को उनके बाद यानी मूसा अलैहिस्सलाम के बाद रसूलों को हमने पे दर पे भेजे। चुनांचे हज़ारों रसूल आए, हज़ारों अंबिया इकराम आए। व आतैना ईसा बिन मरियम अल-बय्यिनात, और अख़ीर में उस सिलसिले में जो बनी इसराइल के रसूल थे वह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो थे ये बनू इस्माइल में से नहीं बल्कि बनू इसराइल में से थे, और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनू इस्माइल में से। यह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो दो औलाद थी, इसहाक़ और एक इस्माइल, तो इसहाक़ अलैहिस्सलाम की नस्ल से हज़ारों अंबिया कराम मबऊस हुए हैं, और इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस हुए। तो इनकार करने की जो बहुत सारी वजूहात थीं उनमें से सर फहरिस्त ये वजह थी कि वो लोग इंतज़ार कर रहे थे नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि वो भी बनू इसराइल में से आए। लेकिन आ गए किस में से? बनू इस्माइल में से आए, जबकि दोनों बेटे हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। बस इतनी सी वजह को पहाड़ बना लिया, जैसे बोलते हैं ना चींटी को पहाड़ बना लिया, और हक़ का इनकार कर दिया। अपनी अना के आगे उन्होंने नबी को झुठला दिया, क़ुरान को झुठला दिया, अल्लाह के अहकामात को पैरों से रौंद दिया, लेकिन सिर्फ इस बात पर कि वो हमारे ख़ानदान से क्यों नहीं आए और बनू इसराइल में से क्यों। आज भी बहुत सारे मुसलमान इस बीमारी के अंदर मुब्तला हैं जो हमारे दरमियान ज़ात पात का कीड़ा पनप रहा है। मैंने इससे पहले कई मर्तबा इस पर बात की है, और जल्दी कोई बात नहीं करता है इसलिए कि लोग उसके दुश्मन हो जाते हैं, लेकिन मैंने अल्लाह के लिए कई मर्तबा आपसे दरख्वास्त की है और आज भी कर रहा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये जो ज़ात बिरादरियाँ बनाई हैं, कबाइल बनाए हैं, कबीले बनाए हैं, ये इसलिए नहीं कि फ़ला ऊँचा है फ़ला नीचा है, ये इसलिए नहीं बनाए कि फ़ला ऊँची शान वाला है और वो नीची शान वाला है, बल्कि किस लिए बनाए हैं? कुरान में खुद अल्लाह इरशाद फरमा, वजअलनाकुम शुउबन वक़बाइला लितअरफू, हमने कबाइल दर कबाइल बनाए, हमने कबीले बनाए, हमने शाखें दर शाख बनाई, किस लिए? ताकि तुम लोग आपस में एक दूसरे की शनाख्त कर सको। ओ फला बनू तैम से है, फला कबीले गफ़ार का रहने वाला अबू ज़र गफ़ारी, हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हु कबीले गफ़ार के रहने वाले थे। सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह अन्हु रूम से आए हुए, बिलाल हबशी हबशा के रहने वाले। ये मुख्तलिफ चमन के गुल जो फूल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में आए, और एक गुलदस्ता सहाबा का, इसमें सुहैब रूमी भी हैं, सलमान फ़ारसी भी हैं, और बिलाल हबशी भी हैं। हर तरह का फूल उसके अंदर है,
اور ہر ایک کے لیے اللہ نے کیا تمغہ دیا، رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، کہ نہیں کہ بلال تو کالا ہے تو اسے کیسے ملے، نہیں، کیوں، معیار کیا ہے؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے زیادہ عزت والا، سب سے زیادہ کرامت والا، سب سے زیادہ فضیلت والا، سب سے زیادہ عظمت والا کون ہے؟ جو سب سے زیادہ تقویٰ والا ہے. کہیں پر آپ ایک آیت دکھا دیں، ایک حدیث دکھا دیں، کہا گیا سب سے کرامت والا وہ ہے جو سب سے اونچی برادری والا ہے، سب سے کرامت والا وہ ہے کہ جس کے پاس بڑی بڑی ڈگریاں، سب سے کرامت والا وہ ہے جو بہت خوبصورت ہے. حجت الوداع کے موقع پر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تقریر فرمائی ہے، ذرا اسے پڑھ لیجیے، اور ہر مسلمان کو پڑھنا چاہیے. ہمارے پاس واٹس اپ پڑھنے کے لیے 4 گھنٹہ ہے، لیکن حجت الوداع ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریر پڑھنے کے لیے آپ کو 10 سے 15 منٹ چاہیے، لیکن نہیں ہے آج تک ہم نے نہیں. قرآن پڑھنے کے لیے 5 منٹ ہمارے پاس نہیں ہے. افسوس ہے اس قوم کے اوپر کہ جس نے اپنے خواہشات کو عملی جامہ پہنانے کے لیے پوری پوری رات سڑکوں کے اوپر جاگتی ہے، لیکن وہ قرآن جو اسے دعوت دیتا ہے کہ آؤ مجھے پڑھو، اس کے لیے اس کے پاس 5 منٹ کا وقت. افسوس. تو کہیں نہ کہیں یہ بات ہوتی ہے ہمارے ذہن میں. آج تک میں آپ کو سچ بتا دوں، ہم لوگوں نے 15 سال تک درس نظامی پڑھا ہے الحمدللہ. ہمارے ساتھ جو ہمارے ساتھی تھے، ساتھ میں بیٹھتے تھے، کلاس میٹ تھے ہمارے، ہم آپ کو نہیں بتا سکتے کہ ان کی ذات کیا ہے، ان کی برادری، نہ وہ میرے بارے میں بتا سکتے، وہ کبھی اس کی نوبت ہی نہیں ہوئی. جی جان سے ایک دوسرے کو چاہتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ وجہ محبت ایمان ہے، وجہ محبت تقویٰ ہے. آج ہم نے اس وجہ محبت کو ہٹا کر ذات اور برادری بلا دیا. سچ بتائیے، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر، آپ کی کسی سے ملاقات ہوتی ہے، کسی سے یارانہ ہوتا ہے، کسی سے دوستانہ ہوتا ہے، تو سب سے پہلے آپ کے دماغ میں کیا کیڑا آئے گا؟ کون برادری کا ماں، کون برادری کا ہوں؟ حماقت کا کام کر رہا ہے، جہالت والا کام کر رہا ہے. جس اسلام نے برادری کے کیڑے کو مسل کر کے رکھ دیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسل کر کے رکھ دیا ہے. اب آپ سوچیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلیفہ اول کون بنے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خاندان قریش سے نہیں. اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ. آپ ذرا دیکھیں کیوں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا سب سے حقدار وہ ہے کہ جو سب سے زیادہ اہلیت والا ہے. آپ خود غور فرمائیں. اور جہاں تک معاملہ شادی کا ہے، نکاح کا ہے، اس کے اندر ولاعت کا اعتبار مستحب ہے، بس کوئی فرض واجب نہیں ہے، مستحب. اور یہ کوئی مذہبی مسئلہ نہیں ہے. یا آپ اتنی کتاب پڑھ لیں گے تو 2 لائن میں آپ کو خلاصہ بتا رہا ہوں، 2 لائن کے، جو کچھ میں نے سیکھا ہے بزرگوں کی جوتیاں سیدھی کر کے، وہ 2 لائن میں خلاصہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ مذہبی مسئلہ نہیں، یہ سماجی مسئلہ ہے. اس لیے فقہ کی کتابوں میں یہ مسئلہ لکھا ہوا ہے کہ ایک شخص ہے جو لوہار، لوہے کا کام کرتا ہے. اس کا دن بھر کام کیا ہے؟ بھٹی کے اندر لوہے کو ڈالنا، لوہے کو گرمانا، اور پھر لوہے کو نکالنا، اور پھر ہتھوڑے سے اس کو پیٹنا. اور وہاں پر آپ جائیں گے تو اس کے کپڑے میلے رہیں گے، کچیلے ہوں گے، وہاں سے بدبو آئے گی، پسینے میں شرابور ہوگا، اور اس کے جو چنگاریاں اڑتی ہیں اس سے کپڑوں میں آپ دیکھیں گے جگہ جگہ پر سوراخ بھی ہوگا. یہ اس کا کام. اب اس کا جو ہے نکاح ایک ایسی بچی سے کیا جائے جو عطر فروش کی بچی ہے. عطر فروش مشک ہے، امبر ہے، زعفران ہے، مجموعہ ہے، اس کے یہاں وہی کام، بچپن سے وہی اسی میں پلی بڑی، وہ بڑی نزاکت والی ہے، ٹھیک ہے، نکاح ہو جائے گا. لیکن نکاح کیا جاتا ہے تاکہ دونوں کے اندر رابطہ قوی سے قوی ہوتا چلا جائے، دن بدن بڑھتا چلا جائے، محبت میں اضافہ ہوتا چلا جائے. اسی لیے اللہ نے فرمایا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً.
हमने तुम दोनों के दरमियान मवद्दत है और फिर उसके बाद उसे रहमत से तब्दील कर दिया। पहले तो मोहब्बत होती है, फिर मवद्दत होती है, फिर वो मोहब्बत और रहमत में तब्दील हो जाती है। और फिर अल्लाह ने फरमाया हुन लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, यानी इस कदर मोहब्बत हो जाती है कि तुम बीवी का लिबास बन जाते हो और बीवियाँ तुम्हारा लिबास बन जाते हो। लिबास का काम क्या है? लिबास का काम क्या है? सतर को छुपा ले, उयूब को छुपा ले। अगर शौहर में कोई आयब है तो बीवी की क्या ज़िम्मेदारी है? छुपा ले। बीवी के अंदर कोई आयब है, शौहर की क्या ज़िम्मेदारी है? लिबासुल लकुम, छुपा ले। मन तू शुदम तू मन शुदी, मन ता शुद मन तन शुदम तू जा शुदी, ताकस न गोयत बाद अजी, मन दी गरम तू दीगरी का मिस्ताक बन गए। इसलिए कफ़ात मुख्तसर मैंने बताया है, लेकिन इसको अपने जहन पर इस तरह सवार कर लेना कि भैया हम तो ऊंचे फलाने नीचे हैं, और हर जगह इस कीड़े को दिमाग में लेकर के आना। मैं आपको यकीन बताऊं कि हमारा जाहिलियत ही के ज़माने से ताल्लुक़ है, अभी तक इस्लाम की हवा में नहीं लगी। और कहीं आप ये बात नहीं सुनेंगे, आज सुन रहे हैं और आज के बाद नहीं सुनेंगे। ये बात आई इसलिए मैंने कहा, सिर्फ इस बिना पर यहूदियों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान कबूल करने से इनकार कर दिया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनू इसराइल में से आ गए। हम कैसे ईमान लें? हम नहीं भी नहीं करेंगे। चाहे आप बरहक नबी हैं, आपके ऊपर कुरान नाजिल हुआ, लेकिन ईमान नहीं लाएंगे। क्यों? बनू इसराइल में से आए ना, बनू इस्माइल में से आ गए। अगर बनू इसराइल से आते तो हम लोग ईमान लाते। देख रहे हैं, ये जो असबियत है, अल्लाह के नबी ने इसी ने फरमाया ला असबियत फिल इस्लाम, इस्लाम में असबियत नहीं, सब कुचल दिया है इस्लाम। ये बहुत सी जगहों पर हमें हक बात को कबूल करने से महरूम कर देती है, बहुत सी जगहों पर हमारे जहनों को और हमारे मिजाज को जाहिलियत से रंग देती है। चुनाचे अल्लाह ताला कुरान में देखिए फरमा रहे हैं कि आखिरी जो नबी आए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हमने उनकी तायीद फरमाई रूहुल कुदस के ज़रिए। रूहुल कुदस जिब्रील अलैहिस्सलाम का लक़ब है। जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए तायीद कैसे फरमाई? कि जब उनकी विलादत हुई है तो आपको मालूम है बग़ैर बाप के हुई, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में बग़ैर बाप के तशरीफ़ लाए। कैसे? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मरियम के पास हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा और आपने एक फूंक मारी, फूंक, और उससे हमल करार पा गया जिब्रील अमीन। जब पैदाइश का वक्त हुआ तो हदीस में आता है जब इंसान पैदा होता है तो शैतान उसको कचोके लगाता है, शैतान उसको कचोके लगाता है। इसीलिए सबसे पहले क्या है? अजान। वो कचोके मारेगा और फिर अपने शैतानी कलेमात बच्चे के दिलो दिमाग में सरायत करवाएगा। इसलिए क्या कहा? सबसे पहले क्या? सबसे पहले बच्चे के कान में अजान और इकामत कहो ताकि उसके दिल के अंदर सबसे पहली जो आवाज़ जाए वो अल्लाह की तकबीर की आवाज़ जाए। लेकिन आज बहुत सारे लोगों को देखा जाता है कि अजान इकामत में ताखीर करते हैं, अजान इकामत में ताखीर करते हैं। अस्पताल के अंदर है, घर चला जाएगा तब अजान हो जाएगी, एक दिन हो गया अजान नहीं हुई, दो दिन हो गया अजान नहीं हुई। अब तो शैतान भर दिया है उसके अंदर खूब जम करके शैतानी का लिबास, उसमें जल्दी करने का हुक्म। दाहिने कान में अजान और बाएं कान में इकामत सबसे पहले काम में होना चाहिए। बच्चा हुआ है उसको आप जो है साफ सफाई करवा करके बाहर मंगवाइए और सबसे पहले उसको अजान दीजिए और इकामत कहिए। तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के विलादत के वक्त अल्लाह ताला ने वहाँ पर भेजा और कहा कि शैतान के छूने से और शैतान के वसवसे से इसकी हिफाज़त करो। चुनाचे वो थे मौजूद। इसी तरीके से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के इतने दुश्मन थे बनी इसराइल कि चलते फिरते हर वक्त उनकी जान के तलाश में रहते थे। जैसा कि इससे पहले आपके सामने कई मरतबा बात आई है और आगे भी आ रही है, फरीकन कज़्ज़बतुम व फरीकन तक़्तुलून, एक फरीक को उन्होंने झुठला दिया और एक फरीक को कत्ल कर दिया। हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को, हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को इन्होंने कत्ल कर दिया। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को तो आरे से चीर दिया सर से पैर। अम्बिया तक को ये नहीं छोड़ते थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के भी ताक में थे कि बस मौका मिले कि बस
सफाया कर दें। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को साथ में लगाया कि इनकी हिफाजत करें। अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, वअय्यदनाहु बिरूहिल कुदुस, हमने ईसा अलैहिस्सलाम की तायीद फरमाई, तक़वियत फरमाई, उनको क़ुव्वत अता फरमाई, किसके ज़रिए से, रूहुल कुदस के ज़रिए से। ये रूहुल कुदस कौन है, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम, ये फ़रिश्तों के सरदार। फिर क्या हुआ, अफ़ा कुल्लमा जाअकुम रसूलुन, फिर आखिर में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद कौन आए, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सो क्या जब जब तुम्हारे पास कोई रसूल आए, बिमा लाता हुआ अनफुसुकुम, उस चीज़ को लेकर के आए कि जो तुम्हारी तबीयत के ख़िलाफ़ हो। हमको ये नहीं देखना है कि ये चीज़ हमारी तबीयत के ख़िलाफ़ है या मुआफ़िक है, हमको ये देखना है कि अल्लाह का हुक्म है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम, वो ख़्वाह हमारी तबीयत के मुआफ़िक हो या तबीयत के ख़िलाफ़ हो, हमारे अल्लाह का हुक्म है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, हमको उसके ऊपर अमल करना है। यही बात मैंने कितने जलसों के अंदर कही कि आज हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क का और आपसे मोहब्बत का दम भरते हैं, और बग़ैर मोहब्बत के कोई शख्स ईमान वाला नहीं हो सकता। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी को मोहब्बत नहीं है तो ईमान वाला नहीं है। कुरान में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अन नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, नबी का हक मुसलमानों पर उनकी जानों से भी ज़्यादा है। चुनाचे एक मरतबा सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, और आपका हाथ जो है हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का हाथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ में यूँ ले रखा था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, अल्लाह के नबी आप मुझे तमाम चीज़ों से ज़्यादा महबूब हैं, ला अंत अहब्बु इलैया मिन कुल्ली शै इल्ला नफ्सी, मगर मेरी जान, यानी जान को छोड़ करके और सारी चीज़ों से ज़्यादा आप मुझे महबूब हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ उमर, उस वक्त तक तू ईमान वाला नहीं हो सकता जब तक कि मैं तुझे हर चीज़, हत्ता कि तेरी जान से भी ज़्यादा महबूब न हो जाऊँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने सुना, फौरन कहा, अल्लाह के नबी मैं, आप मेरे नज़दीक मुझे अपनी जान से भी ज़्यादा महबूब, हर चीज़ से ज़्यादा, हत्ता कि मेरी जान से भी ज़्यादा महबूब। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल आन या उमर, अब जाकर आए उमर, तेरा ईमान कामिल हुआ है। नबी की मोहब्बत तो हर मुसलमान के अंदर, हर ईमान वाले के अंदर है, लेकिन मोहब्बत कहते किसे, मोहब्बत का इजहार करना तरीक़ा अलग अलग होता है। तो क्या मोहब्बत किसे कहते हैं, मोहब्बत कैसे जाने कि यह आदमी मोहब्बत करता है कि नहीं करता है, इसका कोई मेयार है, कोई क्राइटेरिया है? अल्लाह ताला ने कुरान में इरशाद, قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي, اے نبی کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو اس کی علامت یہ ہے کہ میری اتباع کرو, کیا کرو, میری اتباع کرو, فولو می, اگر اتباع نہیں کرتے تو یہ کہنا چھوڑ دو کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں, ہم نبی سے محبت کرتے ہیں. اب صحابہ کو دیکھیے کہ صحابہ نے کہا کہ ہم اللہ کے نبی سے محبت کرتے ہیں تو پھر اسے کر کے دکھایا. ایک صحابی حضرت جسامہ رضی اللہ عنہ سونے کی کرسی پر بیٹھے ہوئے, بادشاہ کا دربار ہے, سونے کی کرسی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, سونا اور ریشم میرے امت کے مردوں پر حرام, سونا اور ریشم میرے امت کے مردوں پر حرام. اور آج کل مگنی میں چار چار انگوٹھی دی جاتی ہے سونے کی, یا لو چوتھی ہو لو, نبی سے محبت کر رہے ہیں لیکن انگوٹھی چڑھا رہے ہیں. اچھا دیتے کیوں ہیں بھائی, جب حرام ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ آپ نبی سے محبت نہیں کرتے ہیں, یا صرف زبانی محبت کرتے ہیں, یہ تو ڈھونگ ہے, مکاری ہے, دھوکہ دینا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یا اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں, چار چار انگوٹھی چڑھا رہے ہیں. حضرت جسامہ رضی اللہ عنہ سونے کی کرسی پر بیٹھے ہوئے, ہو سکتا ہے معلوم نہ ہو. دیکھیں ایک ایمان والا اگر اسے معلوم نہیں ہے کہ یہ چیز غلط ہے, وہ کر تو سکتا ہے لیکن معلوم ہو جائے کہ یہ غلط ہے پھر اس کے اوپر قائم نہیں رہ سکتا. اگر وہ ایمان والا ہے فوراً اسے چھوڑے گا, توبہ کرے گا اللہ سے, اپنے گناہ پر شرمندہ ہوگا بجائے اکڑنے کو, اگر ایمان والا ہے تو.
एक साहब ने बताया, क्योंकि गोल्डन कलर भी तो चलता है आजकल, ऐसे ऐसे आर्टिफिशियल जेवर चले हुए हैं कि आपको पता ही नहीं चलेगा सोने का है कि वो आर्टिफिशियल, ऐसे ऐसे जेवर चले। तो उन्होंने बताया, क्या कहते हैं, जुसामा जिस कुर्सी पर आप बैठे हैं ये कुर्सी सोने की है, और सोना मेरे नबी का इरशाद है कि मर्दों के लिए हराम किया गया है। बस इतना सुनना था, भरे दरबार में बादशाह के सोने की कुर्सी से उतरते हैं और ज़मीन पर बैठ जाते हैं। अपने दिल पर हाथ रख के बताइएगा, आपकी पार्टी हो रही हो, सब लोग कुर्सी पर बैठे हों, आप कुर्सी से उतर कर ज़मीन पर बैठना गवारा करेंगे? अपने दिल से पूछिएगा, हमको ना बताइए। बादशाह का दरबार है लेकिन नबी का फरमान सुनते हैं फौरन कुर्सी छोड़ते हैं, नीचे बैठ जाते हैं, यह नबी से मोहब्बत। आप खुद फैसला कीजिए, हम नबी से मोहब्बत करते हैं या नहीं करते हैं। हम नहीं कहेंगे। कुरान कहता है कि अल्लाह से मोहब्बत वो करता है जो नबी की इत्तबा करता है, और फिर अल्लाह के नबी का इरशाद है, मन अहब्बनी फ़कत अतअनी, जो मुझसे मोहब्बत करता है वो मेरी इताअत करता है, और जो मोहब्बत करता है और इताअत ना करे तो उसका हाल ऐसा है जैसे कि एक अम्मा बूढ़ी किसी की हो, बीमार हो, उन्हें दवा की भी ज़रूरत हो, उन्हें ख्याल की भी ज़रूरत हो, और उनका एक बच्चा हो जो लोगों से कहे कि हम अपने अम्मा से बड़ी मोहब्बत, आई लव माई मदर सो मच, ना अम्मा की दवा लाता है, ना अम्मा के पास बैठ करके पूछता है कि अम्मा खैरियत से हैं, अम्मा किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन मैं अपनी अम्मा से बहुत मोहब्बत करता हूँ, बड़ी मोहब्बत है अम्मा से, लेकिन अम्मा का ख्याल नहीं करता, ना अम्मा की दवा ले करके आता है, ना अम्मा की फर्मा बरदारी करता है, ना अम्मा की इताअत करता है, ना अम्मी के पास बैठ कर के एक बार पूछता है अम्मी कोई चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है। आप बताइए, वो कह तो रहा है कि हम अम्मी से मोहब्बत करते हैं, लेकिन आप बताइए कि वो अम्मी से मोहब्बत करता है? क्या यही हाल हमारा नहीं? खुद सोचें आप, क्या ये हाल हमारा नहीं है? आज आशिकान रसूल सड़कों को आबाद किए हुए हैं, मस्जिद खाली हैं, क्या अल्लाह के नबी से ये मोहब्बत है? जिस नबी ने सड़क पर बैठने का भी तरीका बताया है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सड़क पर न बैठा करो, रास्ते में न बैठा करो, तो सहाबा ने पूछा, अल्लाह के नबी कुर्बान जाइए सहाबा के ऊपर कि उन्होंने छोटे छोटे सवालात किए ताकि हम लोगों के लिए आसानी हो। पूछा, अल्लाह के नबी हमारे घर बड़े छोटे छोटे हैं, आज की तरह हम लोगों की तरह घर नहीं थे, दो तल्ला, तीन तल्ला, चार तल्ला, उसके बाद भी नाशुक्री हम करते रहते, जब देखी अल्लाह की नाशुक्री, अल्लाह ने ऐसा ऐसा घर दिया है, घर के अंदर संगमरमर लगा हुआ है, फिर भी बैठकर अल्लाह की नाशुक्री कर रहे हैं। सहाबा के घर इतने छोटे छोटे थे कि उसमें कोई मेहमान आ जाए तो बैठाने की जगह नहीं है, अल्लाह के नबी से सवाल करते हैं, अल्लाह के नबी हमारे घर मेहमान आते हैं तो बैठाने की जगह नहीं होती है, तो उनको हम लोग कहीं बाहर सीढ़ी पर इस तरफ बैठा करके कुछ बात कर लेते हैं। तो आपने फरमाया कि इस रास्ते पर मत बैठा करो, तो अब क्या करें बता दीजिए, क्या करें? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रास्ते पर बैठो, अगर ज़रूरत पड़ जाए तो रास्ते के हुकूक अदा किए। रास्ते के हुकूक कितने हैं कोई बतलाएगा? हम सब लोग रास्ते में बैठते हैं, रास्ते के हुकूक हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बतलाए? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतला दें। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले फरमाया, रास्ते का पहला हक ये है कि अपनी निगाह को, आज इसीलिए बैठते हैं कि लड़की गुजरने वाली नहीं करते हैं, और नबी से मोहब्बत भी करते हैं, नबी से मोहब्बत करते हैं लेकिन ताड़ेंगे लड़कियों, क्या वो तुम्हारी बहनें नहीं हैं जो ताड़ते हो? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमान की धज्जियां उड़ाते हैं और कहते हैं हम नबी से मोहब्बत करते हैं। अजीब सूरत हाल है। फिर फरमाया, रास्ते पर बैठो तो अम्र बिल मारूफ और नहय अनिल मुनकर करो, अच्छी बातों का हुक्म करो, और कोई बुराई देखो तो मना कर दो। नंबर तीन फरमाया, रास्ते पर बैठो तो सलाम करने वाले का जवाब दो, रास्ते पर बैठो तो रास्ते को तंग ना करो कि आने जाने वाले को तकलीफ हो जाए, किनारे बैठो, रास्ते पर बैठो तो गंदगी ना मचाओ कि वहीं पर बैठे और
चाय पी कर के कुल्हड़ वहीं रास्ते ही फेंक दी। यह हमारी पहचान है आज के तौर। और उस वक्त क्या पहचान थी? एक यहूदी का गुज़र होता है, रास्ते में कोई ईंट है, कोई पत्थर मिलता है, तो उसने कहा कि लगता है कि आज कोई मुसलमान रास्ते से नहीं गुजरा। क्यों? अगर मुसलमान गुज़रता तो नबी का फरमान उसे याद है, क्योंकि उस वक्त नबी से मोहब्बत नबी नबी चिल्लाने का नाम नहीं था। उस वक्त नबी से मोहब्बत नबी के फरमान पर अमल करने का। अल्लाह के नबी का इरशाद है, व इमातुल अदा अनित तरीक, ये ईमान का हिस्सा है कि रास्ते में कोई तकलीफ़ दे चीज़ देखो तो उसे हटा दो, ये ईमान का हिस्सा है। आज तो हम बाकायदा कुल्लड़ फेंक रहे हैं रास्ते में, पाउच पिए अच्छा, किसी के ऊपर छींटा जाए हमें क्या लेना देना भाई, हम नबी के मानने वाले हैं, अभी चिल्ला देंगे दो बार नबी नबी हो गया, ये नबी से मोहब्बत है, खिलवाड़ बना करके रख दिया हमने। बातें देखिए मेरी तलख आपको लग सकती हैं, लेकिन मैं आपका भाई हूँ। कल क़यामत के दिन ये मत कहिएगा अल्लाह ताला कोई बताने वाला, इसी तरह मैं जलसे में बोलता हूँ, इसी तरह जलसे में, सारे जलसों में मैंने बोला है, और फिर मैंने कहा है कि बोलना हो तो मुझे अभी बोल दो, गाली दे दो, लेकिन नबी का फरमान मैंने तुम्हें सुनाया है। और नबी से मोहब्बत नाम नबी चिल्लाने का नहीं है, नबी से मोहब्बत नाम नबी के तकाजे पर नबी के फरमान पर अमल करने का है। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का हक अदा करो। और नबी से मोहब्बत का हक क्या है? हम आज से अहद कर लें, अभी तो बहुत से अय्याम चले गए हैं, अब अहद कर लें कि जितने दिन रह गए हैं कम से कम रोज़ाना हम आका की एक सुन्नत को सीखेंगे, उसको अपनी ज़िंदगी में सबसे पहले दाखिल करेंगे, और उसकी दावत इंशाअल्लाह जहाँ तक हो सकेगा हम लोगों तक पहुँचाएँगे, गैर मुस्लिमों तक पहुँचाएँगे इंशाअल्लाह। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद अतइमुत ताम, खाना खिलाओ, अल्हम्दुलिल्लाह जो है इसके ऊपर अमल करते हुए सारे गैर मुस्लिमों को भी दावत दी जा रही है। अटाले मस्जिद पर हर जुमा को अल्हम्दुलिल्लाह हर जुमा की नमाज़ के बाद 5 रुपए में खाना खिलाया जा रहा है, और माइक पर ऐलान करते हैं कि हमारे नबी का इरशाद है खाना खिलाओ, इसलिए खाना खिला रहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर अमल करना है, और अमल करते हुए दूसरों तक दावत देना है। इससे पहले रबीउल अव्वल में मैंने एक सुन्नत अल्लाह के नबी की बताई थी, आप सरत को याद होगा, सुरमा लगाने की सुन्नत, सुरमा लगाने की सुन्नत याद होगी। और शमाइल का बयान चल रहा है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाल कैसे थे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें कैसी थीं, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल कैसे थे, हमारे नबी का रंग कैसा था, हमारे नबी चलते किस तरह थे, हमारे नबी बात कैसे करते थे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब कोई मिलने आता तो उससे कैसे मुलाकात करते थे, मुसाफहा किस तरह किया करते थे, सलाम किस तरह करते थे, ये पूरा बयान हर जुमा को मगरिब के बाद फूलशाह की मस्जिद में तफसील से हो रहा है। एक उसमें से मैं आपको बता दे रहा हूँ, उसमें से एक तेल लगाने का सुन्नत तरीका। कोई साहब अगर इसमें से बता दें तेल लगाने का सुन्नत तरीका, मेरी तरफ से 1000 का इनाम। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे तेल लगाते थे? कोई साहब हक आए, मेरी तरफ से 1000। मैंने एक मजमे में 1,00,000 का ऐलान किया, एक साहब खड़े हो गए, मैंने बताइए, उन्होंने बताया, मैंने कहा नहीं, अगर सही बताएंगे तब इनाम मिलेगा, ऐसे नहीं मिलेगा। तेल हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, हम लोग तेल लगाते हैं, लगा लें, कभी हमारे अंदर जज्बा पैदा हुआ कि पूछें कि मेरे नबी कैसे तेल लगाते थे, सुरमा लगाते मेरे नबी कैसे सुरमा लगाते थे, चप्पल पहनते मेरे नबी कैसे चप्पल पहनते थे। यह है नबी से मोहब्बत, नबी से मोहब्बत नबी चिल्लाने का नाम नहीं है मेरे भाई, नबी की ज़िंदगी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढालना। हम कपड़ा रोज़ाना पहन कर आते हैं, माशाल्लाह अभी आप हजरात पहन कर के आए हैं, तो कपड़ा जब मेरे नबी पहनते थे तो क्या पढ़ते थे? नया कपड़ा पहनने की दुआ अलग है, नया कपड़ा पहनने वाली दुआ नहीं बताइए। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कपड़ा पहनते थे तो क्या दुआ पढ़ते थे? जब अभी जाके कपड़ा उतारेंगे हम लोग, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कपड़ा उतारते थे तो क्या दुआ पढ़ते थे? भाई रोज़ाना एक सुन्नत को हम सीखें, अपनी ज़िंदगी में दाखिल करें, यह है करने का काम, नबी नबी चिल्लाने का नाम नहीं है। खुदा की कसम एक मरतबा भी अल्लाह ताला नहीं पूछेंगे कितनी बार नबी नबी चिल्लाया था, ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछेंगे, ये कहेंगे मेरी सीरत पर अमल किया था कि नहीं किया था ये बताओ। सीधी सी बात, अल्लाह ताला कुरान में फरमा रहे हैं, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी,
अगर अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी इत्तबा करो, इत्तबा करो। कितनी इत्तबा हम करते हैं, हमें मालूम ही नहीं तो इत्तबा कैसे करें। अच्छा मालूम नहीं है, ये भी नहीं मालूम कि मालूम नहीं, इसे तो जाहिल मुतलक कहा जाता है कि एक इंसान ये है कि जानता नहीं है लेकिन अपने न जानने को जानता है कि मुझे नहीं मालूम है तो जाकर के पूछेगा। एक इंसान वो है जो जानता भी नहीं है और न जानने को भी नहीं जानता, उसकी कभी इसलाह नहीं हो सकती, वो जानता ही नहीं कि हम नहीं जानते, वो जाहिल मुतलक है, उसकी इसलाह की कोई सूरत ही नहीं, इसलिए उसे यह भी नहीं पता कि मुझे नहीं पता है। बता दें भाई, तेल लगाने की सुन्नत बता दे रहे हैं आप हजरात को, अगर मेरा लहजा सख्त लगा हो तो माफ़ कर दीजिएगा, दिल का दर्द है जो कभी कभी छलक जाता है, 5 साल से मैं देख रहा हूँ, इसलिए हर साल मैं आपको बताता हूँ। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत तेल लगाने का तरीका यह है कि सबसे पहले हम लोग बाएँ हाथ में तेल निकालें, आज जा करके लगाइएगा सर, और फिर बताइएगा तेल लगाने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत में इजाफा हुआ कि नहीं, वो अगले हफ्ते आकर के हमको बताइए। यह है नबी से मोहब्बत। बाएं हाथ में तेल निकाल लिया आपने, अब उसके बाद ये तीन उंगली, पहले दाहिनी भौं पर ऐसे तेल लगाते थे हमारे नबी से, डायरेक्ट सर पर नहीं, फिर उसके बाद तेल लगाए, फिर बाईं भौं पर, भौं की बाल, भौं के जो बाल है ना आपके, वो भी काले ही रहेंगे माशाल्लाह, जवान ही रहेंगे आप। दुनिया में भी फ़ायदा, आखिरत में भी फ़ायदा, नबी की सुन्नत पर अमल करना। अमल तो करो मुसलमानों, अमल करोगे, एक मिसवाक पर अल्लाह ने पूरी जंग फतह कराई, अमल तो करो तुम, चिल्लाने से थोड़ी ना अमल होता है, अमल करो। कोई अमल करने के लिए तैयार ही नहीं, सब लोग खाली चिल्ला रहे हैं, जहाँ जाओ वहीं चिल्ला रहे हैं। अल्लाह के बंदो, अगर सारे मुसलमान मिलकर एक सुन्नत पर अमल कर लिए होते, इनकलाब आ गया होता, कोई अमल ही नहीं कर रहा, सब सब लोग चिल्ला रहे हैं खाली नबी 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 चिल्ला रहे हैं, हो गया इतना। अब उसके बाद फिर ऐसे तेल लीजिए, आगे का जो हिस्सा है यहाँ पर लगाइए, अब जो तेल बचा है उसको अपने बीच के हिस्से पर लगा दीजिए, और फिर पूरे सर के अंदर तेल को पहुँचा दीजिए। यह है तेल लगाने का सुन्नत है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें, पतली सी किताब, क्या नाम है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें, हज़रत आरिफ बिल्ला हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह की है, पतली सी किताब है, वो आप ले लें, 20 रुपया 25 रुपया 30 रुपये की मिलेगी, कितना गुटखा खा के थूक देते हैं। एक सुन्नत घर में पढ़ें, तालीम करें, उसको अपनी ज़िंदगी में दाखिल करें, पढ़ने के लिए नहीं, अमल करने के लिए, और सारे घर के जितने अफराद हैं सबसे उसके ऊपर अमल करवाएं। फिर दूसरे दिन पूछें, भाई कल जो सुन्नत पढ़ी गई थी कितने लोगों ने अमल किया, जो कहे उसको इनाम दें, ये इनाम देने की चीज़। और टैबलेट ना पकड़ा दीजिएगा खट से, आजकल अब्बा खुश होते हैं अम्मा खुश होती हैं तो बच्चे को डायरेक्ट टैबलेट, वो टैबलेट क्या करता है, उसको पहुँचा देता है जहन्नम के अंदर। आजकल जितने केसेस आ रहे हैं लड़कियों के भागने के, उसमें सबसे अहम किरदार ये अदा कर रहे हैं। हम लोग पढ़ वढ़ लिए, बहुत ज़रूरत हुई तब जाकर के लिए, और मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का फतवा है, जो मुफ्ती ऑफ द वर्ल्ड हैं, अगर मल्टीमीडिया मोबाइल के जायज़ इस्तेमाल पर कुदरत नहीं है तो आपके लिए इस्तेमाल करना हराम और नाजायज़, जायज़ नहीं आपके लिए इस्तेमाल करना। अगर अपने नफ्स पर कंट्रोल नहीं है, फिर डू नॉट कंट्रोल योर सेल्फ, यू कांट अलाउ टू यूज़ मोबाइल, मल्टीमीडिया मोबाइल, जायज़ नहीं है आपके लिए मल्टीमीडिया मोबाइल का इस्तेमाल करना। आज धड़ल्ले से अपनी औलाद को मोबाइल पकड़ा रहे हैं और खुश हो रहे हैं कि अपनी औलाद को मोबाइल दे दिया, मोबाइल नहीं दिया, जहन्नम का अंगारा दे दिया। नियत करें इंशाअल्लाह आज से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत को रोज़ाना सीखेंगे और अपनी ज़िंदगी के अंदर दाखिल करेंगे। आप एक हफ़्ता अमल करके देखिएगा, आपकी लाइफ अब तक की जो गुजरी है 20 साल 30 साल 40 साल 50 साल, कल से जो ज़िंदगी शुरू होगी आप देखेंगे ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा, मज़ा आ जाएगा।
نبی سے محبت کا مزہ اس وقت آئے گا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنی زندگی کے اندر داخل کریں گے, کر کے دیکھ لیں. اللہ رب العزت ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا عاشق بنائے, آپ کی سیرت کو, آپ کے کیریکٹر کو, آپ کے افعال کو, آپ کے کردار کو, آپ کے اعمال کو اپنی زندگی کے اندر داخل کرنے والا بنا دے, اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پورے عالم کے اندر پہنچانے کے لیے اللہ ہم سب کو قبول فرمائے.